हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं किरण शर्मा। मैं आपका माँ की रेसिपी में स्वागत करती हूं। नवरात्रे आज आपको व्रत की सामक के चावल की रोटी बनाकर दिखाने जा रही हूं। देखते हैं इसके लिए क्या क्या सामान इस्तेमाल किया जाता है। सबसे पहले मैंने 250 ग्राम सामक के चावल लिए हैं। उसके बाद मैंने 2 आलू लिए हैं और थोड़ा सा बिना भुने हुए जीरा लिया है और अदरक, कद्दूकस की हुई अदरक है। ये धनिया पाउडर 1 चम्मच और आधा चम्मच नमक है। सेंधा नमक आधा चम्मच। आप चाहो तो कोई भी इस्तेमाल कर सकते हो दूसरा नमक। और रंग देने के लिए और दूसरी खाने वाली लाल तीखी मिर्च, यह दोनों मैंने मिक्स की हुई हैं। और 1 चम्मच इसमें मैंने कटा हुआ धनिया लिया है, जो मैंने पहले से ही काट कर रखा है। अब सबसे पहले मैं आपको यह बताने जा रही हूँ कि यह रेसिपी कैसे बनाई जाती है। सबसे पहले मैंने ये जो 1 कटोरी चावल लिए हैं, इसको एक भिगोने में उबालूंगी। यह 1 कटोरी चावल है और इसमें 1.5 कटोरी पानी डलेगा। कटोरी जो मैंने ये आलू लिए हुए हैं, तो इसको भी अभी कुकर में उबालूंगी। सबसे पहले मैंने गैस को जलाया है और इसके ऊपर एक भिगोना रखा है। और यह मैंने इसमें, जैसा मैंने बताया आपको कि 1.5 कटोरी इसमें पानी मैंने डाला है। जो अभी मैंने सामक के चावल आपको दिखाए थे, यह मैंने धो लिए हैं और धो करके इसको मैं उबलने के लिए डाल रही हूँ। और इसको पहले तेज आंच पे रखना है और फिर धीरे धीरे आंच पर उबालना है। 1.5 कटोरी मैंने इसमें पानी डाला। अब जो मैंने नमक लिया था, सेंधा नमक, यह नमक मैंने इसमें डाल दिया। अब इसमें हम डालेंगे जीरा और कद्दूकस की हुई अदरक। और यह जो मैंने धनिया पिसा हुआ लिया हुआ था, यह धनिया भी हम डालेंगे। और नमक, मिर्च आप अपने टेस्ट के अनुसार डाल सकते हैं। तीखा खाते हैं तो तीखा और हल्का खाते हैं तो हल्का। इसको हिलाते रहना है, नहीं तो यह साथ लग जाएंगे। यह बहुत ही हेल्दी रेसिपी है। कम से कम समय में यह अभी मिनट के अंदर यह चावल उबलकर तैयार हो जाएंगे। सबसे अच्छी चीज़ इसमें यह है कि इसमें तेल का ज़्यादा इस्तेमाल नहीं होता। देखिए यह पकने लग गए हैं। इसको अब हम सिम आंच पे कर देंगे। फ्रेंड्स, मैं आपको दिखाने जा रही हूँ कि लिपटवा आलू कैसे बनाया जाता है। यह मैंने उबले हुए 3 आलू लिए हैं। टमाटर की प्यूरी है, आप मिक्सी में भी पीस सकते हैं। और ये 2 कटोरी इसमें पानी का डलेगा। 1 चम्मच आप मक्खन
देसी घी या ऑलिव ऑयल भी ले सकते हो, मगर मैं इसमें स्वाद को अच्छा बनाने के लिए देसी घी डाल रही हूँ। और 1 चम्मच पिसा हुआ धनिया, 1 चम्मच खड़ा मसाला जीरा और 2 चम्मच इसमें मैंने अदरक कद्दूकस की हुई है, और आधा चम्मच इसमें सेंधा नमक, आधा चम्मच हल्दी, मैंने इसमें 2 हरी मिर्च काटी हुई है। आप अपने टेस्ट के अनुसार डाल सकते हैं। और 2 चुटकी इसमें मैंने लाल मिर्च, देगी मिर्च जिसको बोलते हैं, रंग देने के लिए ली है। और 1 चम्मच इसमें धनिया काट के मैंने पहले से तैयार करके रखा हुआ है। इसको आपको बताऊंगी कि यह कैसे बनाया जाता है, लिफ्ट आलू कैसे बनाते हैं। सबसे पहले मैंने कढ़ाई ली है और गैस को ऑन करके उसके ऊपर रख दिया है। अब इसमें मैं घी डालने जा रही हूँ, जो मैंने देसी घी लिया था। अब जो ये मैंने देसी घी इसमें डाला है, इसके बीच में मैं जीरा डाल रही हूँ। ताकि यह ब्राउन हो जाए। क्योंकि ब्राउन होने से यह अच्छा लगता है। इसलिए इसको ब्राउन करना बहुत जरूरी है। और जीरे से फ्लेवर आता है। अब इसमें मैंने हरी मिर्ची डाली है, जो मैंने काट कर पहले से रखी थी, ब्राउन की हुई है। इसको ब्राउन करना है। इसको ज्यादा ब्राउन नहीं करना है, हल्का ब्राउन करना है। अब मैंने जो धनिया पीसा हुआ था उसको डालने जा रही हूँ। अब मैंने जो हल्दी ली थी, हल्दी डाली और नमक डाला है। अब जो देगी मिर्च मैंने 2 चुटकी ली थी रंग देने के लिए, वो लिया है। और इसको एक कटोरी टमाटर की प्यूरी बनाई थी, और अदरक इसी के साथ में डालनी है। तो भुनना है 2 या 3 मिनट के लिए, क्योंकि यह जब अपना घी छोड़ना चालू कर देगा, समझिए आप मसाला हमारा तैयार हो गया। तो कटोरी पानी लिया था, उसमें से हल्का सा पानी इसमें हमने डालना है, ताकि जो हम लिफ्ट आलू बना रहे हैं, यह मसाला भी कढ़ाई के अंदर आपके नीचे नहीं जमेगा, और ये जो ग्रेवी बनेगी यह लिफ्ट आलू में मिक्स हो जाएगी। जो आलू मैंने आपको दिखाए थे वो मैश किए हैं। आप खुद देख सकते हैं कि देखने में भी कितना सुंदर लग रहा है।
और खाने में भी बहुत स्वादिष्ट। ये व्रत के लिए अलग से एक रेसिपी है। व्रत में खाने वालों के लिए बहुत अच्छा है। अब यह मसाला हमारा इसमें अच्छे से मिक्स हो गया है और मैं इसमें यह 2 कटोरी पानी की डालूंगी। यह रेसिपी बनकर तैयार है। यह मैंने चावल सामक के उबाल के रखे हैं, जो कि ठंडा होने के लिए मैंने 2 घंटे छोड़ दिए थे। अब इन्हें मैं दूसरे बाउल में निकाल रही हूँ। मैंने गैस को ऑन किया है और तवा रख के इसको रोटी बनाऊंगी। देखिए, आप देख सकते हैं ध्यान से कि देखें कितना बढ़िया हमारा चावल पक गया है और इसमें मैंने आलू मैश किया है। इसको मैंने जो मैश किया था ये ऐसे मैंने उठाया है इसको। देखने में भी कितना सुंदर यह ब्राउन ब्राउन कलर का लग रहा है। सामक की रोटी हमारी तैयार हो गई। एक मिनट एक साइड और 1 मिनट एक साइड, 2 मिनट में हमारी रोटी, सामक के चावल की रोटी हमारी तैयार हो गई।